कोई नहीं इधर आगे आएगा, बच्चा आगे नहीं आएगा। हांस ये पीछे, आप नीचे बैठ जाए, नीचे बैठ। ये खान जवान नीचे बैठो, नीचे बैठो, शाबाश, नीचे बैठ जाओ, नीचे बैठ जाओ। अंदर साहब थोड़े से इधर आ जाएंगे बच्चे पीछे। हांस ये लगता है कोई भी नहीं खा पाएगा। आसान यही है कि कोई बच्चा भी सेब और नहीं खा पाएगा। मत करो भी, दिमाग इस्तेमाल करो इसमें। हाथ में चलाकियाँ नहीं दिखानी इसमें, चलाकियाँ दिखाओगे तो कुछ भी नहीं होगा। हांसी कौन ये नहीं पड़ेगी। बिलाल साहिब नीचे बैठते हैं। 2 मिनट बाकी है, 2। अच्छा छोड़ कोई एक भी खा गया। साहब भी बैठे नीचे। ये ऐसा नहीं करना, ऐसा नहीं, ऐसा नहीं, ये ऐसे नहीं करना भी। करने तो खेलने दे यार। बड़ा साइड हो जाए बच्चे। बहुत अच्छे बच्चे हैं। तालियां बजाए, तालियां बजाए, तालियां बजाए। इनको हौसला है, इनको सारे बच्चे तालियां बजाए। शाबाश। एक लाख अशरफ है अभी तक थोड़ा सा सेब खाने में कुछ और खा लिया है। अब इसके लिए आसानी होगी, बस पहली बार हंस के लिए भी तालियां लगाए भी, हंस के लिए भी शाबाश। खड़े नहीं होना भी, ये सलाद और ये सलाद। 1 मिनट बाकी है। आपने नाम नीचे बैठे बाहर हो जाओगे। अच्छा सही लगता सर्दी ये नहीं है। अच्छा सही लगा। चल खा। कितना रह गया? जल्दी कर रहे हैं तू, जल्दी जल्दी करो, ज्यादा खाओ ज्यादा। आधा मिनट बाकी है। 18 सेकंड। आधा मिनट बाकी है। अभी क्लैपिंग करें हम। हांस ला खा ली। क्लैपिंग नहीं रुकनी चाहिए। ये नाम दुनिया के बच्चे क्लैपिंग करते रहे। सी और डी के बच्चे भी क्लैपिंग करते रहे। शाबाश। तेरा किधर